अभी माय किचन रेसिपी एचडी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, जिससे कि मेरी लेटेस्ट वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के साथ आलू टमाटर की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करूंगी, वो भी बिना यहाँ मैं मसाला नहीं यूज़ कर रही हूँ। इसी तरीके से मैं यहाँ सादी सब्ज़ी बनाऊंगी आलू टमाटर की, और बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बन जाती है। तो चलिए बिना लेट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था। अब उसमें मैं ऐड कर रही हूँ 3 चम्मच के करीब रिफ़ाइंड। अब हमें रिफ़ाइंड गर्म होने का वेट करना है। अब इसमें फिर ऐड करेंगे हम ज़ीरा, आधा चम्मच के करीब यूज़ करेंगे हम। ये अदरक के टुकड़े जिसको मैंने बारीक कट करके रखा हुआ है, ये आधा इंच अदरक का टुकड़ा है। एक हरी मिर्च हम यूज़ करेंगे यहाँ। अब इसको मिक्स करना है इसी तरीके से। अब इसमें हम ऐड करें 1 तेज़पत्ता, अब इसमें हमें ऐड करना है ये 3 टमाटर है जिसको मैंने बारीक कट करके रखा था। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से ही ऐड करना है यहाँ पे। तो देखिए टमाटर यहाँ मेरा अच्छी तरीके से पक चुका है। यहाँ नमक यूज़ हम इसलिए किए थे कि टमाटर अच्छी तरीके से जल्दी यहाँ पक जाए। अब यहाँ ऐड कर रहे हैं हम उबले हुए आलू। ये 5 से 6 के करीब उबले हुए आलू हैं। अब इसको इसी टमाटर की उसकी ग्रेवी के साथ हम मिक्स करेंगे। तो देखिए आलू हमारा मिक्स हो गया है। अब इसी तरीके से 5 मिनट के लिए हमें और मिक्स करना है आलू को। अब इसमें हम नेक्स्ट ऐड करेंगे पानी। पानी आप उतना ही ऐड कीजिएगा जितना आप ग्रेवी चाहते हो। नेक्स्ट इसमें हम मटर यूज़ कर रहे हैं। जो ये मटर उबाला हुआ मटर है, ये 1 कप के करीब मटर था। अब इसी तरीके से इस सब्ज़ी को हम 5 मिनट तक के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो लीजिए 5 मिनट कंप्लीट हो गए, हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं ये कटा हुआ धनिया। अब नेक्स्ट इसमें काली मिर्च हम ऐड करेंगे, और ये लाल साबुत मिर्च। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी पूरी सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। अब इसे गर्मा गर्म बस सर्व करना है। तो लीजिए बिना मसाले वाले आलू टमाटर की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। अगर आपको मेरी सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।